हेलो मॉमीज एंड डैडीज, वेलकम टू माय चैनल मॉमीज कॉर्नर। मॉमीज कॉर्नर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम लेकर आए हैं, वो है बच्चों में सर्दी जुकाम, जो कि हर बच्चे को होता है, चाहे बच्चा छोटा हो चाहे बड़ा हो। हर बच्चे को जो होते हैं इस सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम से गुजरना होता है। तो आज हम ऐसे घरेलू उपायों के बारे में बात करेंगे जिससे जो है इन सर्दी जुकाम में बहुत ज़्यादा आपके बच्चों को आराम मिले। स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा, अपने और दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। और यदि आप हमारा चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो आइए आज का वीडियो। हमारे सारे वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए एंड रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को हिट कीजिए। वेलकम टू मॉमीज कॉर्नर। वीडियो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। अगर एक्चुअली देखा जाए तो ये सर्दी खांसी जो होता है वो बच्चों को होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि सर्दी खांसी से लड़ने के लिए जो बच्चों की बॉडीज़ होती हैं वो एंटीबॉडीज़ रिलीज़ करती हैं, और यही एंटीबॉडी जो होती है वो सर्दी जुकाम से लड़ने के लिए इम्यूनिटी पावर प्रोवाइड करती है। तो देखा जाए तो सर्दी जुकाम होना हर बच्चे को होना ज़रूरी होता है बच्चों के ग्रो के लिए और बच्चों की इम्यूनिटी पावर बूस्ट करने के लिए। लेकिन हम अपने बच्चों को जो है एंटीबायोटिक्स नहीं देना चाहते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि जो हर दवाई होती है उसका अपना एक अलग साइड इफेक्ट होता है। तो हम ऐसे क्या होम रेमेडीज फॉलो करें जिससे कि हम अपने बच्चों को सर्दी जुकाम से बचा सकते हैं। ये पहला और सबसे पुराना तरीका है मस्टर्ड ऑयल की मसाज। ये जो तरीका है वो हमारी दादी नानी के टाइम से चलता हुआ आ रहा है और सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसमें क्या करना है, आपको अजवाइन या फिर लहसुन की कुछ कलियां लेकर आप जो है मस्टर्ड ऑयल में डालकर उसको बॉईल कर लीजिए। काफ़ी अच्छी तरीके से खदका लीजिए और उसको एक बोतल में स्टोर करके भर दीजिए। और जब भी आपको अपने बच्चे को लग रहा है कि आपको सर्दी जुकाम है बच्चे को, तो इस जो बोतल में जो स्टोर किया हुआ मस्टर्ड ऑयल है इसको गुनगुना करके आप बच्चे की चेस्ट यानी कि सीने पर, बैक में और जो बच्चे के तलवे हैं उस पर अच्छी तरीके से मसाज करिए। मसाज करने के बाद में बच्चे को सुला दीजिए ढककर। लेकिन हमें ये ध्यान रखना है कि बच्चा जो है जब आप मसाज करें उसके बाद में वो हवा के डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आना चाहिए, उसको एकदम से हवा में ना खुला ना छोड़िए। तो आप ये तरीका जो है बच्चे के सोने से पहले, दोपहर में सोने से पहले या फिर रात को सोने से पहले आप ये तरीका अपना सकते हैं। उसके मस्टर्ड ऑयल की मसाज करने से आप डेफिनेटली अपने बच्चों की सर्दी जुकाम में आप आराम ज़रूर देखेंगे। आप क्या करिए, लहसुन की कलियों को, थोड़ी सी लहसुन की कलियां लीजिए और उसको तवे पर जो है लाइट ब्राउन होने तक भून लीजिए। जब वो अच्छी तरीके से भुन जाए तो एक साफ कपड़ा कॉटन का लेकर, ध्यान रखें कि कपड़ा जो होना चाहिए वो साफ होना चाहिए। तो साफ कपड़े में जो है आप लहसुन की कलियों की पोटली बना लें। ये ध्यान रखिएगा लेकिन जो लहसुन की कलियां हैं वो ज़्यादा गर्म ना हो, उसको हाथ से स्किन पर टच करके देख लीजिएगा, क्योंकि बच्चे की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है और ज़्यादा गर्म होगा तो बच्चे की स्किन जो है को नुकसान पहुंचा सकती है। तो आप हाथ पर टच करके देख लीजिए और जो है लहसुन की कलियों को जो कपड़े में हमने पोटली बनाई है उसको बच्चे के चेस्ट पर धीरे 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 करके सेक दीजिए। आप उसको बैक पर भी सेक दे सकते हैं, आप उसको तलवे पर भी सेक दे सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जो बच्चे का जो कफ होता है जो कि अंदर बच्चे के चेस्ट पर जमा हो जाता है वो धीरे धीरे आप देखेंगे मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, और वो मेल्ट होकर या तो पॉटी के थ्रू या फिर वॉमिट के थ्रू जो है आपका बच्चे का सारा कफ निकल जाएगा। तीसरा उपाय है जायफल का पेस्ट। जायफल आपको किसी भी किराने की स्टोर पर मिल जाएगा। जायफल जो होता है बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है और सर्दियों में इसको बच्चों को देना बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो हमें क्या करना है, जायफल को थोड़ा सा सिल पर घिस कर उसका पेस्ट बना लेना है, बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी में, यानी कि लगभग आप 0.5 ml की क्वांटिटी में उसको बनाइए और उसको गुनगुने पानी के साथ में बच्चे को दे दीजिए। रात को सोने से पहले आप दे सकते हैं। ये जो होता है बच्चे को बहुत फ़ायदा करता है, लेकिन ध्यान रखिए कि ये 6 महीने से बड़े बच्चे को ही आपको देना है जायफल को। 6 महीने से छोटे बच्चों को जायफल का पेस्ट नहीं देना है। जायफल के पेस्ट को आप क्या कर सकते हैं, आप उसको लगा भी सकते हैं बच्चे के चेस्ट पर, बैक पर, उसके तलवों पर। इससे भी जो होता है बच्चे का जो कफ होता है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो जाता है, और कफ मेल्ट होगा तो वो पॉटी के थ्रू या फिर वॉमिट के थ्रू जो है सारा बाहर निकल आएगा, बच्चे को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। चौथा सबसे ईजी तरीका है और बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, वो है ये बेबी रब। ये विक्स का प्रोडक्ट है, बेबी रब के नाम से आता है
और इसको आप यूज़ करेंगे तो आप डेफिनेटली बच्चों के जो है सर्दी जुकाम खांसी में बहुत ज़्यादा आराम फील करेंगे। तो किसी भी केमिस्ट की शॉप से मिल जाएगा। ये बड़ों का विक्स वेपोरब नहीं है, ये है बेबी रब। ध्यान से नाम इसका देख लीजिए। बहुत सारे लोगों को ये पता भी होगा कि ये बेबी रब आता है और कुछ लोगों को पता भी नहीं होता है, तो उनको मैं बता देती हूँ कि आप इसको परचेज कर लीजिए। तो आप बच्चे के चेस्ट पर, बैक पर और उसके तलुओं पर अच्छी तरीके से जो है रात को सोने से पहले लगा दीजिए और बच्चों को शॉक्स पहना दीजिए। उसके बाद में बच्चे को जो है बिल्कुल भी हवा के कांटेक्ट में नहीं आना चाहिए, उसको ढंग से उड़ा के और सुला दीजिए। आप जब सुबह तक देखेंगे कि उस बच्चे की जो खांसी है उसमें बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा, कफ एंड कोल्ड में बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। लेकिन ध्यान रखिए कि इसको नाक पर, फोरहेड पर या फिर कुछ लोग जो है गर्दन पर भी इसको अप्लाई कर देते हैं, तो उसको जो है अवॉइड करना चाहिए। गर्दन पर आप थोड़ा सा लगा सकते हैं, लेकिन नाक पर, नोस्ट्रिल्स पर और जो है फोरहेड पर इसको अप्लाई नहीं करना है। ये विक्स वेपोरब की तरीके से बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होती है, ये बच्चों के लिए स्पेशल बनाई हुई है। ये माइल्ड होती है, तो आप इसको अपने बच्चों के लिए ईजिली यूज़ कर सकते हैं। मैंने आपको 4 ये तरीके बताए हैं। अगर आप इनको फॉलो करती हैं तो आप देखेंगे बच्चों के सर्दी जुकाम बुखार में बहुत ज़्यादा आपको रिलीफ मिलेगा। एंटीबायोटिक्स जहाँ तक हो सके तो बच्चों को देना अवॉइड करिए, और अगर ज़्यादा ही प्रॉब्लम होती है तो फिर आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना ही पड़ेगा। ज़रूर इन होम रेमेडीज़ को फॉलो करिए। और अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करिएगा, और अब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करिए और पेरेंट्स के साथ में शेयर कीजिए, जिससे कि कोई भी आने वाला हमारा जो बेबी रिलेटेड वीडियोस है वो आपसे मिस ना हो। थैंक यू सो मच।